दोस्तों ये वीडियो इंस्टाग्राम पे बड़ी वायरल चल रही है। 84 करोड़ व्यूज आए हैं इस वीडियो पे। इस वीडियो में ऐसा क्या है? दिस पर्सन इज आवर सो कॉल्ड लेजेंड। अब ये मक्खी इनके ब्रेड पे बैठी हुई है और ये उसे मारने के लिए जा रहे हैं, लेकिन नहीं, मारेंगे नहीं। अब ये सोच रहे हैं, ओल्ड ओल्ड मिस्टर बीन, लेजेंडरी पर्सन है यार ये। अब ये देखिए करते क्या है। ही डिजर्व दिस, ये डिजर्व करते हैं लोगों की मोहब्बत। ऐसे ही इनके साथ नहीं है। ये ये बंदा डिजर्व करता है लोगों की अटेंशन, लोगों की मोहब्बत, इसकी काइंडनेस। मक्खी के लिए थोड़ा सा टुकड़ा ब्रेड का उठाया और अलग से रख दिया। 1 लाख तो बनता है यार इसके लिए।